क्या आपने कभी सोचा है कि जानवर भी पार्टी करते हैं? आज देखिए जंगल में कैसे मचा धमाल। एक दिन कुत्ता, बिल्ली, खरगोश और मोर बैठे थे। अचानक गिटार बजा और सबने मिलकर ऐसा मजेदार रोल प्ले किया कि हंसी नहीं रुक रही थी। वे खूब नाचे गाए, माहौल खुशियों और ठहाकों से भर गया। क्या आप भी इस मस्ती में शामिल होना चाहेंगे? अपनी राय कमेंट्स में बताएं।